एक गांव में एक अकेली बूढ़ी औरत रहती थी। एक दिन उसे रास्ते में एक घायल तोता मिला। वह उसे घर ले आई और प्यार से दूध, खजूर, बादाम खिलाकर उसकी देखभाल की। तोता जल्द ही स्वस्थ हो गया। स्वस्थ होने के बाद तोता रोज एक्सरसाइज करने लगा, लकड़ी के डंबल उठाता, पुशअप करता। धीरे धीरे वो एक बॉडी बिल्डर तोता बन गया। अब तोता बूढ़ी औरत की मदद करने लगा। वो खाना बनाता, उसके लिए मिट्टी का छोटा घर बनाता और दिन भर उसके साथ रहता। वह उसके लिए एक बेटे जैसा हो गया था। एक रात कुछ डाकू बूढ़ी औरत का सोना लूटने आए, लेकिन बॉडी बिल्डर तोता उन पे टूट पड़ा। उसने बहादुरी से लड़कर डाकुओं को भगा दिया और औरत का सब कुछ बचा लिया। अंत में बूढ़ी औरत और तोता एक दूसरे का परिवार बन गए। ये कहानी सिखाती है कि सच्चा बल सिर्फ शरीर में नहीं, बल्कि प्रेम और निष्ठा में होता है।